हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, आज सैटरडे है तो हम जाएंगे गांव में कि गैस की बोतल ख़त्म हो चुकी है, तो हम जाएंगे गैस भरवाने के लिए बाइक लेके, हम और हमारा बड़ा भाई। तो फाइनली गाइस हम निकल गए बाइक लेके गैस भराने के लिए। I can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. Lighten up, take me on your magic river. तो अभी हम आ गए गांव में, जहाँ गैस की बोतल भरवाते हैं वहाँ आ गए हैं। तो पहले जाएंगे हम बुकिंग करने के लिए। तो हमने गैस की नई बोतल ले ली है दूसरी। तो अभी जाते हैं घर। अभी मैं घर आ गया हूँ वापस। गैस भरवाने गया था गांव में, तो अभी वापस आ गए। तो हम अभी करेंगे 2 मोबाइल जो रिपेयरिंग करने हैं, तो मैं दिखाऊंगा वीडियो में गाइस। अभी जो है सैमसंग मेट्रो 300 13 मोबाइल है, तो मैं उसे लॉक हो गया है, तो पासवर्ड भूल गया, तो मैं उसका अनलॉकिंग कर रहा हूँ। तो मुझे इसे पीसी में डालना पड़ेगा, केबल से कनेक्ट करके, डेटा केबल से। अभी मेरे पास दूसरा मोबाइल है ओप्पो का, जो ऑन ऑफ होके बंद हो जाता है, तो मुझे लगता है उसे बैटरी की प्रॉब्लम है, तो मैं उसे बैटरी चेंज कर देता हूँ। तो वीडियो में बने रहना।
गाइस अभी हम आ गए कंप्यूटर वाली रूम में। तो हमें इस मोबाइल का लॉक तोड़ना है। हेलो गाइस, तो मैंने 2 मोबाइल की वीडियो दिखाई थी जो रिपेयरिंग करने आए थे। तो मैंने दोनों मोबाइल रिपेयरिंग कर लिया है आज। जो ओप्पो का मोबाइल था वो ने मैंने बैटरी चेंज कर दी, और जो सैमसंग 33 मेट्रो का मोबाइल था कीपैड वाला छोटा वाला, तो उसको लॉक तोड़वाना था तो मैंने अनलॉक कर दिए, वो भी पीसी से। मैं वीडियो में दिखाऊंगा कैसे मैंने अनलॉकिंग किया। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।